अपने बढ़े हुए वेट से परेशान है? एक्सरसाइज करने में कोई प्रॉब्लम आ रहा है या फिर आलस आ रहा है? सर्दी के मौसम में कफ कोल्ड से परेशान है, हालत ख़राब है, तो फिर टेंशन मत लीजिए। एक छोटा सा तरीका अपनाइए और टेंशन फ्री लाइफ एंजॉय कीजिए। हेलो एवरीवन, वेलकम ऑल ऑफ यू टू योग लाइफ। In today's video, I am not going to tell you any difficult asana or any yoga pose. ये वीडियो में हम एक योग मुद्रा के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है सूर्य मुद्रा और वेटलेस मुद्रा। ये मुद्रा हम बस 2 फिंगर के हेल्प से करेंगे। वन इज थम एंड अनदर इज रिंग फिंगर। थम एंड रिंग फिंगर हमारे जो 5 फिंगर्स है वो 5 एलिमेंट को रिप्रेजेंट करता है, जिसमें सबसे डोमिनेटिंग है थम, जो कि फायर एलिमेंट को रिप्रेजेंट करता है। तो जब हम ये मुद्रा करते हैं सूर्य मुद्रा, तो हमारे शरीर में फायर एलिमेंट इंक्रीज होता है, जो कि हमारे कफ, कोल्ड, मोटापा, थायराइड प्रॉब्लम, कोलेस्ट्रॉल लेवल को घटाने में मदद करता है। ये थम जो है ये फायर एलिमेंट यानी अग्नि तत्व को रिप्रेजेंट करता है, और ये जो रिंग फिंगर है ये पृथ्वी तत्व यानी अर्थ एलिमेंट को रिप्रेजेंट करता है। तो जब हम ये 2 फिंगर के कॉम्बिनेशन से, 2 फिंगर के हेल्प से ये मुद्रा करते हैं सूर्य मुद्रा, तो फायर एलिमेंट डोमिनेट करता है पृथ्वी तत्व को और हमारे मेटाबॉलिज्म को बैलेंस करता है। तो आइए चलते हैं, करते हैं ये मुद्रा सूर्य मुद्रा। इसके लिए हम अपने सारे उंगलियों को, सारे फिंगर्स को ओपन रखेंगे पहले, फिर हम रिंग फिंगर को ऐसे फोल्ड करके थंब के नीचे लगाएंगे और थंब को ऐसे रिंग फिंगर के ऊपर रख के इसको ऐसे प्रेस करके रखेंगे। ये मुद्रा हम दोनों हाथ से करेंगे। ये हो गया हमारा सूर्य मुद्रा। अच्छे से दिख रहा है, ये है हमारा सूर्य मुद्रा। पहले 5 मिनट से शुरू करके हम ये मुद्रा 15 मिनट 20 मिनट तक कर सकते हैं। विंटर सीजन में हम 30 मिनट्स तक भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर समर में, गर्मी में आप ये मुद्रा 15 से 20 मिनट तक कीजिए, उससे ज़्यादा नहीं। जिसके पित्त प्रकृति है, जिसके शरीर में पित्त बढ़ा हुआ है या जिसको फीवर है, वो ये मुद्रा मत कीजिए। ये मुद्रा अगर हम डेली करते हैं 15 से 20 मिनट, तो हमारे शरीर में जो कफ, कोल्ड जिसको ज़्यादा हो रहा है वो उससे छुटकारा उसको मिल जाएगा, और उसका डाइजेशन अच्छा होगा, तो मेटाबॉलिज्म भी डेफिनेटली अच्छा होगा, तो वेट लॉस बहुत ज़्यादा जल्दी होगा। आप दूसरी एक्सरसाइज करके उसके साथ साथ ये मुद्रा कर सकते हैं। और अगर आपको एक्सरसाइज करने का मन नहीं कर रहा है तो आप खाली ये मुद्रा लगा के बैठ जाइए। दिस मुद्रा कीप्स अस फिट एंड एक्टिव ऑलवेज। हमारे शरीर में जो कफ बनता है वो मेन वाटर एलिमेंट एंड पृथ्वी एलिमेंट से बनता है। तो जब फायर एलिमेंट ये दोनों एलिमेंट को डोमिनेट करता है तो ऑटोमेटिकली हमें कफ कोल्ड से छुटकारा मिलता है। दिस मुद्रा ऑल्सो एक्टिवेट्स आवर थायराइड ग्लैंड। सो जिस किसी को भी थायराइड रिलेटेड इशूज है वो ये मुद्रा करके बेनिफिट पा सकते हैं। तो हम ये मुद्रा कैसे करें? हम ये मुद्रा करके ऐसे ध्यान नॉर्मल ऐसे बैठ सकते हैं, किसी भी ध्यानात्मक आसन में ऐसे बैठ सकते हैं, या फिर सोते सोते भी कर सकते हैं। खाली बैठे हैं, टीवी देख रहे हैं, तो ये मुद्रा लगा के बैठ जाइए 15-20 मिनट, आधा घंटा, बट डेली कीजिए। तो चलिए कुछ देर ये मुद्रा लगा के बैठ जाते हैं।
आप कोई तला हुआ खाना या फिर कोई हैवी खाना खा के अगर आपको ब्लोटिंग फील हो रहा है, इंडाइजेशन फील हो रहा है, तो ये मुद्रा लगा के कुछ टाइम बैठिए 5-10 मिनट, फिर आपको हल्का महसूस होगा। तो आप एक काम कीजिए, अभी पहले पेन और पेपर लाइए, अपना वेट चेक कीजिए, वो नोट कीजिए, आज का डेट चेक कीजिए, वो भी नोट कीजिए। फिर आप आज से ही ये मुद्रा करना प्रैक्टिस शुरू कीजिए और फिर आफ्टर 1 मंथ आप अपना वेट चेक कीजिए। बट डेली 20 मिनट्स तक मिनिमम ये मुद्रा आपको करना होगा। फिर 1 मंथ के बाद आप अपने वेट चेक कीजिए और देखिए कितना फ़र्क पड़ेगा आपको। तो ये मुद्रा करना शुरू कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आपको ये मुद्रा करके कुछ फ़ायदा मिला कि नहीं। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन स्टे सेफ, स्टे हेल्दी एंड विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर। थैंक यू।